हेलो दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर गोविंद शर्मा। आज हम बात करते हैं जो कि लोगों की बहुत ज़्यादा कमेंट आ रही थी कि डॉक्टर साहब हमें ना हिचकी ज़्यादा आती हैं, जिसको हम मेडिकल टर्म में हिकअप बोलते हैं। आज हम बात करते हैं। देखो, ये एक समस्या आजकल बहुत लोगों में कॉमन हो गई है। लोगों की मिथ ये है कि जो कोई याद करता है तो उसकी वजह से हिचकी आती है। ऐसा कुछ नहीं है। इसमें क्या होता है कि जो वैज्ञानिक के तरीके से हम आपको समझाते हैं कि एक हमारे चेस्ट के नीचे एक डायफ्राम होता है, उसकी वो सिकुड़ जाता है, उसकी वजह से ये हिचकी आ सकती हैं। आइए जानते हैं कैसे कैसे होती हैं। देखिए, इसमें कुछ मानसिक होती है, तनाव से हिचकी आती हैं, कुछ स्ट्रेस से होने लगती हैं, और ये कुछ कि ज़्यादा हम नर्वस फील करते हैं। कहीं पर भी हम जाते हैं इंटरव्यू देने या कुछ है तो वहाँ पर हम ज़्यादा नर्वस फील करते हैं, तो उससे भी हिचकी आ सकती हैं। और इसमें हम ज़्यादातर मेन इसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा खाते हैं। जो हम कार्बोहाइड्रेट जैसे कि गेहूं की बनी रोटी हो गई, या फिर कोई बर्गर फास्ट फूड, या हमने कोल्ड ड्रिंक ज़्यादा पी ली, या फिर ये मगर हमने वो खा लिया या फिर ज़्यादा खाना खा लिया, उसकी वजह से भी हिचकी आ सकती हैं। अच्छा, अब हमें ये है कि हमें कैसे क्या करें जब हिचकी आने की वजह होती है। तो जब हम हिचकी आई हैं तो अब हमको करना उस समय क्या है। सबसे पहले तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको पानी पीना चाहिए, या फिर आपको गुनगुना पानी पी सकते हैं, उससे भी हिचकी जा सकती है। या फिर आप ठंडा पानी, कोल्ड तो नहीं, मतलब ठंडा पानी पी सकते हैं, उससे भी हिचकी जा सकती है। और फिर एक चीनी, आप एक काम कीजिएगा, चीनी, थोड़ी सी चीनी पानी में डाल के आप वो भी पी सकते हैं, या फिर चीनी मुंह में डाल के ऐसे ही खा सकते हैं, जिससे कि हिचकी बंद हो जाती है। उससे कई बीमारियों में भी हमने देखा संकेत है, कई बीमारियों को संकेत हो सकता है, हिचकी आ सकती हैं। जैसे कि हमारा एक तनाव हो गया, जैसे मैंने पहले आपको बताया था, निमोनिया हो गया, निमोनिया प्लस जो दिमाग की दिक्कतें आ रही हैं, जैसे डिप्रेशन हो गया, या फिर पार्किंसंस डिजीज़ से भी ये चीज़ें होती हैं। मस्तिष्क की जितनी भी दिक्कतें वो उससे भी हिचकी आ सकती हैं। या फिर डायबिटीज़ की दिक्कतें हमें, किडनी की बीमारी, उससे भी हमें हिचकी आ सकती हैं। अच्छा, अब हम ये जानते हैं कि ना आए तो हमें क्या करना चाहिए। इसका ट्रीटमेंट तो देखो, ऐसा कोई साइंटिफिक में बहुत कुछ ज़्यादा खास नहीं है। जो नॉर्मल चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वही आपको इस पे ध्यान रखें। दूसरा, ये हमारा हम पाम बोलते हैं इस हाथ को। अब जी, ये जो हैंड है, जो हथेली है, इसको आपको इस पॉइंट को दबाना है, और ज़्यादा तेज़ नहीं दबाना, ज़्यादा दबाव नहीं रखना है। इसको आपने 10 से 15 मिनट तक दूसरे हाथ से इस तरीके से आप इस पाम को आप दबा के रखें, जिससे कि इसकी यहाँ पर एक एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, आप इसको दबाएंगे तो हिचकी यहाँ से बंद हो सकती हैं। अच्छा, और आपको ऐसा लगे कि मुझे क्या वीडियो बनानी चाहिए जिससे कि आपको हेल्पफुल होगी, जैसे कि लाइक कोई पहले मेरी एक यूरिन यूटीआई के ऊपर, मैंने यूरिन इन्फेक्शन के ऊपर बनाई थी, वहाँ पे भी मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आई थी। कुछ हेमरॉयड के लिए भी कमेंट्स आई थी, तो वो मैं आपको धीरे धीरे आपको मैं वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। अगर आपको और वीडियो कुछ और बनवानी है आपको, तो आप मुझे कांटेक्ट करें। मेरा नाम डॉक्टर गोविंद शर्मा, और मेरा जो यूट्यूब चैनल है डॉक्टर गोविंद मेडिकेयर है, और जो मेरा फेसबुक पेज है डॉक्टर गोविंद मेडिकेयर, उसको आप सब्सक्राइब करें। अच्छा, मैंने ये देखा गया है कि मेरी जो वीडियोस आपके पास नहीं पहुंच रही हैं। आई थिंक कि यूट्यूब की प्रॉब्लम होगी, या फिर किसकी प्रॉब्लम है, कैसे क्या हो रहा है, जो कि नोटिफिकेशन नहीं जा रही है। तो अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रही तो मेरा चैनल प्रॉपर सर्च करके, और वहाँ आप मेरी वीडियो को देखें। जो आपको वीडियो चाहिए आपको, वो आप वहाँ पे देख सकते हैं। और मेरी वीडियो को रिक्वेस्ट है कि आप ना स्किप करके वीडियो को ना देखें, जिससे कि आपको फिर हेल्पफुल नहीं मिल पाएगी, क्योंकि कुछ चीज़ें वीडियो के एंड होती हैं, कुछ चीज़ें वीडियो के बीच में भी होती हैं। तो ये मेडिकल के रिलेटेड है, इसमें नुकसान होगा अगर आपने स्किप करी तो वीडियो, ठीक है। और ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको आप शेयर करें, लाइक करें, और दोस्तों के साथ में आप शेयर कर सकते हैं कि किसी की हेल्प अच्छी हो सकती है, क्योंकि इसमें ना कोई आपको कोई चार्ज देना पड़ रहा है, ना कुछ, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मतलब कि परामर्श मिल रहा है, कंसल्टेशन आपको मिल रही है। जी, थैंक यू।